गाड़ी है मारुति स्विफ्ट डीजल इंजन 2019 वेरिएंट। गाड़ी के चलने में बहुत ही ज़्यादा पहियों से आवाज़ थी, तो मेनली इसका जो है व्हील बेरिंग ख़राब था, जो आप देख पा रहे हैं। इसका हमने हब खोल के रखा है कंप्लीट। घुमाओ इसको। अच्छा, ये आप सुन पा रहे हो इसकी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा लाउड है, घी घी की आवाज़ कर रहा है ये। तो हम चेंज करेंगे इसके बैरिंग को। तो देख सकते हैं आप, इसका बैरिंग आता नहीं कंप्लीट, तो इसका हमें हब चेंज करना होगा। ये जो अंदर लगा हुआ है हब, ये चेंज करना होगा। ये हब हमने न्यू मंगा लिया है मारुति कंपनी का। MRP आप देख पा रहे हैं 2805 रुपये इसका MRP है, ओरिजिनल का कॉस्ट है। ये इसका व्हील हब, ये कंप्लीट विद स्टड बैरिंग सब कंप्लीट आता है, बस उसको फिक्स करना होगा। फिट करके आपको चेक कराते हैं क्या इसके पहिए का साउंड। उसके लिए आपको यहाँ के 3 ये बोल्ट खोलने होते हैं। 14 mm के चूड़ियों के साथ ये आता है बोल्ट। इसका जो डाया है ये 17 mm का है, तो तीनों खोल लिए हमने। अब इसको यहाँ ठोक के इसकी मदद से प्लेट और हब बाहर कर लेंगे हम। देखते हैं ये हमारा डिसमेंटल हो चुका है। हम यहाँ इसके फेस में हल्का सा एमरी पेपर का फेस करेंगे, और एमरी पेपर फेस करने के बाद नए हब को ग्रीस लगा के फिट कर देंगे। फिर असेंबल करेंगे इसको हम सॉकर और चिमटे के पास करते हैं फिट, दिखाते हैं आपको। हाफ फिट कर लिया फ्रेंड्स। इसके सॉकर के बोल्ट और लोअर आर्म के बोल्ट टाइट हो चुके हैं। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस तरह के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। धन्यवाद फ्रेंड्स।